ओके जी, एस देखिए, एक्शन कंस्ट्रक्शन, ACE सर एस में करेक्शन हो चुका है आई बिलीव, अभी ये एकदम सपोर्ट के करीब है। सपोर्ट जो बनता है सर इसका 180 के करीब है और 190 के करीब ये चल रहा है, तो 174 173 के नजदीक इसका स्टॉप लॉस लगा लें और इस स्टॉक को नया बाई भी कर सकते हैं और अगर है तो होल्ड भी कर सकते हैं। वापिस ये 230 से लेकर 240 का टारगेट दिखा सकता है, बट एक कॉज ऑफ कंसर्न ये है अगर 175 टूट जाता है तो एक बार के लिए निकल जाइए क्योंकि वो 150 के करीब आ सकता है। ठीक है, तो स्टॉप लॉस कहाँ पे लगेगा वो भी बता दिया और वापस तेजी आ सकती है। सर ऊपर तेजी कहाँ तक देख रहे हैं? 240 250 तक दिखा 240 250, ठीक है। ये रहा एक्शन कंस्ट्रक्शन।